So welcome back to the theory of probability. I hope you are safe and sound at your home. So what we are doing in these classes is that we are resuming our course on theory of probability from where we left in the class actually. So I hope soon all this would be over and we'll be once again in our classes back. So let's get back. So let me recall what we did or what we have done so far in the course of the theory of probability. So we started with a chapter on combinatorial analysis. So we basically talked about how to count different kind of things. So we did it in detail. So we did several things. You can see the previous record. I have uploaded it on YouTube. And then we started with the discrete probability. So we started with computing the discrete probability. I mean, if you remember, so how did we start it? Kaise humne start kiya tha? We started with defining what do we mean by probability measures. So not in a very rigorous way, but yes, we defined it. And we justified that why you need probability measures, why this classical naive definition of probability of being, you know, treating all outcomes equally likely is not a good way to compute the probabilities. Then we talked about, you know, some of its basic properties. It's very important that ki hum un properties ko un definitions ko aur jo results humne prove kiye the about probability measures ko humne zehen mein rakhe. And then we talked about, you know, how to compute the probabilities of equally likely events, and we went into the very detailed in that. We solved various different kind of problems. We solved birthday problem, we solved matching problems. We solved very different kind of problems basically, that how to compute the probabilities of events in which each outcome is equally likely. Then we moved to what you call the conditional probabilities. And conditional probabilities ki taraf gaye, theek hai, you know, and if you remember our discussion on conditional probabilities, the conditional probabilities are the real probabilities. In other words, if you have an evidence, then your evidence should, you know, it's, if you have evidence in favor of your hypothesis, then this evidence should be incorporated into the probabilities. You know, misal mein humne ki thi, you know, we did basically several examples, but I mean, if you remember that ki agar main kisi ek shakhs se poochu ke, you know, kya chances hain ki Suleiman ka jo birthday hai, it's in January, then everyone is going to, you know, say that it's 1/12 actually, theek hai, 1/12. But agar main ek aur information aapko doon, you know, about this, that ki ji Suleiman jis month mein paida hua hai uska pehla letter J hai, to phir is information ko agar aap incorporate nahi karenge apni probabilities mein, then, you know, and you will say that okay, the probability that ki ji, you know, Suleiman January mein paida hua hai is 1/12 is not going to be a good way basically, because अब क्योंकि पता चल चुका है कि सुलेमान जिस मंथ में पैदा हुए थे उस मंथ का पहला लेटर जे है, तो यू, तो आपका जो सैंपल स्पेस है वो 12 मंथ नहीं रहा, बल्कि वो श्रिंक होके, यू नो, 3 मंथ्स हो चुका है, यानी जनवरी, जून और जुलाई. और आपके जो चांसेस हैं वो 1/12 नहीं रहे, बल्कि अब 1/3 हो गए. ओके, सो द 1/12 दे हैव काइंड ऑफ 4 टाइम्स इंप्रूव्ड एक्चुअली. So if you incorporate, you know, the given information into your probabilities, then your, you know, chances would improve actually. Okay, your confidence in guessing the probabilities of event would
improve actually. So we talked in detail about conditional probabilities. I'm not going to get into the whole details. We talked about what do we mean by, you know, independent events. Okay, and then we also talked about what do you call law of total probability, and then finally we ended everything at what you call the Bayes rule actually. So we did several examples of what you call Bayes rule, that how Bayes rule is one of the revolutionary way to improve the chances if you have some kind of evidence regarding your hypothesis ke jiske chances aap compute karna chahte hain. So we did all this actually. So I mean, if you remember what we basically did, we covered almost the chapter 1, 2, 3 of, you know, the book by Ross, Sheldon M. Ross, known as the first course in probability, a first course in probability. Okay, so we covered almost three chapters of it. So now, what we want to do, we want to move ahead to the chapter 4 of Sheldon M. Ross, and we would like to talk about another very important aspect of the, and the more, you know, certainly the more useful aspect of the probability, which is the theory of random variables. So all this stuff was basically discrete probabilities, but now we are moving from the events to the random variables actually, from discrete probabilities to the more efficient way of computing the probabilities, which is, you know, through the random variables. You know, all this stuff is good, okay, but in its formulation, apni formulation mein, it's not good enough actually. So let me justify, you know, that where we are heading. I mean, if you remember, agar main ye kahun ke there are three families, okay, ki jisme, you know, teen babies paida hue, okay, aur agar hum ye assume kare ke potentially babies ke gender sirf do hi hote hain, to phir what could be the possible, you know, the possible outcomes of this experiment, yani, you know, kya kya possible outcomes ho sakte hain. So the sample space in this case, ki agar teen babies paida hue hain to unke kya potential genders ho sakte hain, wo ye ho sakta hai ki ye teeno, you know, boys ho, ya pehli family mein boy aur baki do family mein girl ho, ya pehli aur teesri family mein girl ho jabki dusri family mein boy ho, ya, you know, girl boy ho, unke genders, ya, you know, boy girl ho, ya boy girl, you know, boy ho, ya boy girl boy ho, ya phir teeno hi girls ho. Okay, so potentially this could be you know, the potential sample space actually. देखें, अगर फैमिलीज तीन हो तो फिर सैंपल स्पेस लिस्ट करना, और फिर यू नो इससे रिगार्डिंग क्वेश्चंस या प्रॉब्लम्स को डील करना इतना मुश्किल नहीं है. फॉर एग्जांपल, अगर मैं कहूँ कि जी क्या चांसेस हैं कि जी यू नो एग्जैक्टली दो बॉयज जो है वो पैदा हुए हैं आउट ऑफ थ्री फैमिलीज, तो फिर आप कहेंगे जी अच्छा दो बॉयज कहाँ कहाँ पर करते हैं, एग्जैक्टली दो बॉयज, तो 1, 2 and 3. सो यू कैन से दैट के जी द प्रोबेबिलिटी that exactly two by would occur is 3 out of 8 actually. So that's really the probability. Okay, so in other words, is kisam ke, you know, simple situation mein, it's pretty much easy ke di aap baasani sample space construct karne aur us mein se jo chote chote se events bante hain aap unki probabilities compute kare. Now I would like to say that ke di ab farz karein ke ye
तीन फैमिलीज नहीं है बल्कि ये 10 फैमिलीज है और 10 फैमिलीज में बेबीज पैदा हुए हैं और आप चाहते हैं कि आप उन 10 फैमिलीज के यू नो के क्या पोटेंशियल यू नो जेंडर्स हो सकते हैं, 10 फैमिलीज में जो बच्चे पैदा हुए हैं उनके क्या पोटेंशियल जेंडर्स हो सकते हैं। सो यू कैन ऑलरेडी सी दैट के वहां पर जो सैंपल स्पेस बनेगा उसमें जो आउटकम्स होंगे इट्स गोना बी रियली 2 raised to 10, सो इट्स गोना बी ह्यूज नंबर ऑफ आउटकम्स एक्चुअली, बिकॉज इट्स लाइक यू नो 10 आपके पास एम्प्टी स्पेसेस हैं, ठीक है, और हर एम्प्टी स्पेस के लिए 10 दो पॉसिबिलिटीज हैं, दो जेंडर्स पॉसिबल हैं कि बॉय होगा या गर्ल होगा। सो द टोटल नंबर ऑफ यू नो द आउटकम्स इन दिस एक्सपेरिमेंट के व्हेन यू हैव यू नो 10 फैमिलीज और उनमें बच्चे पैदा हुए हैं तो जी क्या उनके पोटेंशियल आउटकम्स हो सकते हैं, तो वो 2 raised to 10 होंगे, यानी सैंपल स्पेस का जो साइज होगा वो 2 raised to 10 होंगे, ठीक है। तो अब क्योंकि इतने ज़्यादा सैंपल पॉइंट्स हैं इस एक्सपेरिमेंट में कि जी 10 फैमिली जब में 10 बच्चे पैदा हुए तो उनके क्या पोटेंशियल जेंडर्स हो सकते हैं, तो फिर ऑब्वियसली अब अगर मैं कहूँ कि जी क्या चांसेस हैं कि कम से कम इन 10 में से 2 बॉयज ज़रूर हैं, ओके, आप ये कंप्यूट करना चाहते हैं कि 10 में से 2 बॉयज ज़रूर हैं, कम से कम 2 बॉयज ज़रूर हैं, या क्या चांसेस हैं कि यू नो 5 जो हैं वो यू नो फॉर एग्जांपल गर्ल्स हैं और 5 बॉयज हैं, ठीक है, या यू नो एट मोस्ट 3 बॉयज जो हैं वो आउट ऑफ यू नो 10 जो हैं वो पैदा हुए हैं। सो यू विल सी दैट इन प्रोबेबिलिटीज को कंप्यूट करने के लिए इस मेथडोलॉजी के मुताबिक यू नीड टू लिस्ट ऑल पॉसिबल आउटकम्स एंड देन यू नो उन सारे आउटकम्स को काउंट करके यू नो यू नीड टू कंप्यूट द प्रोबेबिलिटीज एक्चुअली, ओके। सो दिस काइंड ऑफ अप्रोच इज अ मेस एक्चुअली इफ यू वांट टू डील विद यू नो द सैंपल स्पेसेस व्हिच आर बिगर, देन द मोस्ट नेचुरल वे इज व्हाट कुड बी द अदर यू नो नेचुरल वे टू डील विद सच काइंड ऑफ सिचुएशन, द अदर वे टू डील विद सच काइंड ऑफ सिचुएशन इज टू स्पेसिफाई दैट एक्चुअली आप किस यू नो फॉर एग्जांपल स्पेसिफिक क्वांटिटी में इंटरेस्टेड है इस पूरे इवेंट में। फॉर एग्जाम्पल मैं ये कहता हूँ कि जी मैं इंटरेस्टेड हूँ कि जी नंबर ऑफ गर्ल्स जो हैं बेबीज वो कितनी पैदा हुई है, ठीक है, तो ये एक रैंडम क्वांटिटी है, यानी इस रैंडम क्वांटिटी को मैंने नाम दे दिया एक वेरिएबल एक्स का, ओके, आई विल प्रिसाइसली डिफाइन इन अ मोमेंट दैट व्हाट डू आई मीन बाय रैंडम वेरिएबल, बट यू नो फॉर द सेक ऑफ making sense of it, let's give this random quantity जिसमें मैं interested हूँ, give it a name x actually. अब जब आपने ये identify कर दिया कि आप किस random quantity में interested हैं, the next natural question would be that कि अच्छा भला क्या-क्या potential number of girls पैदा हो सकती हैं, you know, in this event के जी जहाँ पर 10 family में बच्चे पैदा हुए हैं, ओके, या 10 फैमिलीज में बच्चे पैदा हुए, ओके, तो फिर आप ये, यानी मैं ये कहना चाहता हूं कि ये जो रैंडम वेरिएबल है इट कैन टेक व्हाट काइंड ऑफ वैल्यूज एक्चुअली, सो दिस रैंडम वेरिएबल रैंडम क्वांटिटी कैन बी 0, और 0 की इंटरप्रिटेशन क्या होगी, 0 की इंटरप्रिटेशन होगी कि जी यू नो कोई भी यू नो बच्ची जो है वो पैदा नहीं हुई है, इसका मतलब ये है कि 10 के 10 जो है वो 22 पैदा हुए, तो x equal to 0 जो बजाहिर आपको एक वैल्यू नजर आ रही है वो एक इवेंट को करस्पॉन्ड कर रहा है, और वो इवेंट क्या है कि कोई भी बच्ची पैदा नहीं है, और जो x equal to you know what other value it can take, so it can take 1, और 1 का मतलब क्या है कि एग्जैक्टली एक बच्ची पैदा हुई है, तो इसका मतलब ये है कि बाकी 9 जो है वो बच्चे पैदा हुए, तो x equal to 1 भी एक इवेंट है, 2 भी एक इवेंट है, तो एट मोस्ट कितनी हो सकती है कि 10 की 10 जो है वो बच्चियों। सो दिस
this random quantity can be 0, can be 1, can be 2, can be 10. 10 का मतलब है कि 10 की 10 जो है वो बच्ची है पैदा. और as I said again and again, let me do this before moving ahead. Let me do this for this simple event actually, ताकि मैं आपको दिखा भी सकूं कि you know कैसे मैं कह रहा हूं कि हर जो random quantity, you know, random variable एक value ले रहा है, वो वैल्यू एक इवेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है. फॉर एग्जांपल इस इवेंट में, यानी फर्ज कर लें कि तीन आपके पास बच्चियां हैं या तीन फैमिलीज हैं और उन तीन फैमिलीज में बेबी पैदा हुए हैं और मैं इंटरेस्टेड हूं नंबर ऑफ गर्ल्स, यानी एक्स जो है वो क्वांटिटी रिप्रेजेंट कर रही है नंबर ऑफ गर्ल्स की. तो अब ये रैंडम क्वांटिटी कौन कौन सी वैल्यूज ले सकती है? तो हो सकता है कि वो यू नो कोई भी बच्ची पैदा ना हो, हो सकता है कि यू नो एक बच्ची पैदा हो, और हो सकता है कि दो बच्चियां हुई हों आउट ऑफ तीन पैदा, और हो सकता है कि एक्स थ्री जो है, यानी तीनों की तीनों बच्चियां जो है वो पैदा हुई. सो एज आई एम सेइंग अगेन एंड अगेन कि एक्स इक्वल टू जीरो, यानी रैंडम वेरिएबल x इक्वल टू जीरो एक इवेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी एक आपने बड़े से इवेंट को, एक सेट को एक वैल्यू में बंद कर दिया. वो कैसे? वैसे कि x इक्वल टू जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है किस इवेंट को? अगर मैं इसको एक्सप्लिसिटली लिखना चाहूं तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है बॉय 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 इवेंट, यानी कोई भी बच्ची जो है वो पैदा नहीं. जबकि x इक्वल टू वन किस इवेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है? कि एक बच्ची पैदा हुई है, और एक बच्ची पैदा होने का मतलब यह है कि क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है कि यू नो पहली दो फैमिलीज में बॉय और फिर गर्ल पैदा हुआ है, या फिर पहली और तीसरी फैमिली में बॉय और दूसरी फैमिली में गर्ल पैदा हुआ है, या दूसरी और तीसरी फैमिली में बॉयज पैदा हुआ और पहली फैमिली में गर्ल पैदा हुई. सो दिस वुड बी द इवेंट एक्चुअली. यानी इस पूरे इवेंट को आपने एक वैल्यू के अंदर समो दिया, ठीक है? यानी इस इवेंट को लिखने का ये एक और तरीका है. x equal to 1 यानी number of girls 1 है, तो इसका मतलब ये है कि you are talking about this event actually. और x equal to 2 से क्या मुराद है? कि जी दो बच्चियां पैदा हुई, और दो बच्चियां पैदा होने का मतलब ये है कि जी ये नहीं हो सकता है कि पहली दो फैमिलीज में गर्ल्स हों, गर्ल बॉय गर्ल हों, या बॉय गर्ल गर्ल पैदा हो. तो ये x equal to 2 जो बजाहिर एक वैल्यू नजर आ रहा है, रैंडम वेरिएबल, बेसिकली इट इज रिप्रेजेंटिंग एन इवेंट. और तीसरा x equal to जो 3 है, सो दिस x equal to 3 का मतलब ये है कि नंबर ऑफ गर्ल्स जो है वो 3 है, यानी तीनों बच्चियां जो है वो पैदा हुई. इसका मतलब है कि यू आर टॉकिंग अबाउट दिस इवेंट, ठीक है? इस स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में ये रैंडम वेरिएबल सिर्फ ये ही वैल्यूज ले सकता है, इसके अलावा नहीं. यानी x इस केस में 4 नहीं हो सकता, माइनस 1 नहीं हो सकता, बिकॉज माइनस 1 इज गोइंग टू बी मीनिंगलेस, और 4 इज ऑल्सो गोइंग टू बी मीनिंगलेस. सो ये ही इसकी पॉसिबल वैल्यूज हैं, और हर पॉसिबल वैल्यू एक इवेंट को करस्पॉन्ड कर रही है, या आपको एक इवेंट को ट्रांसलेट कर रही है, ठीक है? और अगर आप गौर करें कि अगर आप इन इवेंट्स को यूनियन करें, कंबाइन करें, यू गेट द एंटायर सम स्पेस एक्चुअली. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये जो रैंडम क्वांटिटी है, ये जो वैल्यूज ले रही है, ये वैल्यूज जिन इवेंट्स को करस्पॉन्ड कर रहे हैं, उन इवेंट्स, वो इवेंट्स म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी हैं, सबसे पहले एक ये बात, और उन सब की यूनियन जो है वो आपको सैंपल स्पेस देगी. इन अदर वर्ड्स, ये जो इवेंट्स हैं, ये आपके सैंपल स्पेस को आप पार्टीशन कर रहे हैं. सो दे आर पार्टीशन, नथिंग इज लॉस्ट एक्चुअली, ठीक है? सो टर्निंग द कॉम्प्लिकेटेड काइंड ऑफ इवेंट्स इनटू द सिंपल वैल्यूज इज द पावर ऑफ व्हाट यू कॉल द रैंडम वेरिएबल्स एक्चुअली, ठीक है? सो सबसे पहले
whenever you have to apply this theorem to some situation, you have to identify that gap. किस experiment की बात कर रहे हैं, ठीक है? और उस experiment में आप किस quantity में interested हैं? यानी what is your quantity of interest actually के जिसमें आप interested हैं और जिसे आप identify करके और उसकी probabilities compute करना चाहते हैं. So we identified the random quantity जिसमें हम interested हैं. और फिर ये देखना कि अच्छा वो जो रैंडम वेरिएबल है वो कौन कौन सी पोटेंशियल वैल्यूज ले सकता है और हर वैल्यू एक इवेंट है. अब जब हर वैल्यू एक इवेंट है तो फिर जो दूसरा सवाल हम पूछ सकते हैं तो कि वो ये कि इन इवेंट्स की प्रोबेबिलिटीज क्या है, यानी क्या प्रोबेबिलिटी है एक्स इक्वल टू जीरो. That I am interested in. This is what that I am interested in. यानि फर्ज कर लें मैं interested हूँ probability of x equal to 0. बगर probability of x equal to 0 is corresponding to this event होता. अब इस event की क्या probability है? अगर मैं इन सब outcomes को equally likely assume करूँ, तो फिर मुझे ये पता है कि this outcome is 1 out of 8 actually, so this is going to be 1 over 8. Jabke probability of x equal to 1 kya hogi? So the x equal to 1 corresponds to this event, and you can, you know, or is event, it shouldn't be like. So what would be the probability of x equal to 3? So the probability of x equal to 3 is going to be 0. यदि तीनों की तीनों बच्चियां पैदा हों, तो we are talking about a single outcome, so the outcome is going to be 1 over 8 actually. It's going to be 1 over 8. So, एक experiment, उस experiment में हमने एक random quantity identify की जिसमें हम interested हैं, जिसके बारे में हम जो है वो different kind of questions या you know chances estimate करना चाहते हैं. और फिर ये देखना कि अच्छा वो जो random quantity है वो क्या potential values ले सकती है. वो potential values basically events हैं, ठीक है, जो कि partition करते हैं sample space को. और फिर आप ये पूछ सकते हैं कि ये अच्छा you know इनमें से हर एक वैल्यू के क्या चांसेस हैं, क्योंकि हर एक वैल्यू एक इवेंट को रिप्रेजेंट कर सकता है. तो नेचुरल क्वेश्चन नेक्स्ट आप ये पूछ सकते हैं कि जी क्या चांसेस हैं कि जी जो बच्चे पैदा होंगे यू नो कोई बच्ची पैदा नहीं होगी, या एक बच्ची पैदा होगी, या दो या तीन बच्चियां पैदा होंगी, इनके क्या चांसेस हैं. सो यू कैन इजीली कंप्यूट इट लाइक दैट एक्चुअली, ठीक है. सो दिस वाज एन इजी एग्जांपल. So let's return back to, you know, the event कि जहाँ पर हम बात कर रहे थे कि जी अब मैं sample space ये कहता हूँ कि जी ये एक experiment ये है कि जी फर्ज कर लें 10 girls हैं या 10 babies are born, ठीक है, 10 बच्चे पैदा हुए हैं और उन 10 बच्चों में से मैं इंटरेस्टेड हूं फॉर एग्जांपल नंबर ऑफ गर्ल्स में. ओके, द सेम क्वांटिटी एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है नंबर ऑफ गर्ल्स. तो पहली चीज आपने ये रियलाइज की होगी कि जी 10 बेबीज बोर्न के लिए जो एक सैंपल स्पेस बनेगा इज गोना बी ह्यूज एक्चुअली. सो इट्स यूजलेस टू लिस्ट ऑल दैट सैंपल स्पेस. सो इट्स बेटर दैट कि जी हम जो है हम आइडेंटिफाई करें कि कौन सी क्वांटिटी है जिसमें हम इंटरेस्टेड हैं और उसके चांसेस को हम कंप्यूट करने की कोशिश करें. तो क्या नंबर ऑफ गर्ल्स हो सकती है? सो एक्स इक्वल टू जीरो, सो जीरो का मतलब है कि कोई बच्ची पैदा नहीं हुई, ठीक है, और वन का मतलब है कि एक बच्ची पैदा हुई है आउट ऑफ टेन, और टू का मतलब है कि दो बच्चियां पैदा हुई है आउट ऑफ टेन, और टेन का मतलब है कि यू नो 10 बच्चियां पैदा हुई हैं, 10 की 10 जो है वो बच्चियां. So, हमने आइडेंटिफाई की रैंडम क्वांटिटी और वो कौन सी वैल्यूज ले रहा है. द नेक्स्ट थिंग दैट वी कैन बी इंटरेस्टेड इन दैट कि जी क्या चांसेस हैं कि इनमें से जो बच्चियां पैदा हो रही हैं, ठीक है,
For example, I'm interested in what is the probability that x is 0? So, x agar 0 hai, toh iske hone ke chances kya honge? Iske hone ke chances honge ki koi bachi paida nahi hui out of 10, toh iska matlab ye hai, it's gonna be यदि 10 आपके पास ये स्लॉट है, for example 1, 2, 3, 4, for example 10, ठीक है? अगर 10 बच्चियां पैदा हुई हैं, तो हम इसको, you know, चाहे तो directly भी compute कर सकते हैं, और हम इसे यूं भी कर सकते हैं, कि जी हम ये कहें कि जी 1 minus probability that 10 boys are born actually. ये भी कंप्यूट कर सकते हैं 10 बॉयज और गर्ल्स, ठीक है? अच्छा, क्या चांसेस हैं कि जो पहली फैमिली है वहां बॉय पैदा हुआ है? इफ आई एम इंटरेस्टेड इन कंप्यूटिंग, तो भी लेट्स अज्यूम दैट कि देयर आर द बोथ आर इक्वली लाइकली, और आप कहें कि जी 50% चांस है कि जी बॉय पैदा हुआ है और 50% चांस है कि जी एक गर्ल पैदा हुई है. तो पहला बच्चा बॉय होगा, इसके क्या चांसेस हैं? 1/2. दूसरा बच्चा भी बॉय होगा, इसके क्या चांसेस हैं? 1/2, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, एंड 1/2. और ये सारे इंडिपेंडेंट इवेंट्स हैं, तो फिर क्या चांसेस हैं कि ये सब के सब बच्चे बॉयज होंगे? हाउ यू कैन कंप्यूट इट, कि जी आप ये कर सकते हैं कि जी 1, यू नो, सो इज गोना बी, ये सारे के सारे बच्चे बॉय होंगे, इट गोइंग टू बी 1/2 के ऊपर पावर, व्हाट यू कॉल 10. और अगर इसे हम 1 में से सब्ट्रैक्ट कर दें, सो यू गोना गेट व्हाट यू कॉल द प्रोबेबिलिटी दैट के कोई भी बच्ची वो पैदा नहीं हुई. सो दैट्स हाउ यू कैन कंप्यूट इट. यू कैन आल्सो कंप्यूट इट इन द वे दैट के जी, यू नो, व्हाट आर द प्रोबेबिलिटी that x equal to 1, यानी एक बच्ची पैदा हुई, एक बच्ची के पैदा होने के क्या चांसेस हैं? तो सबसे पहले you have to think from the same perspective, कि फर्क कर रहे हैं ये 10 स्लॉट्स जो हैं, ये 10 फैमिलीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, 1 2 3